अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू अदर व्लॉग। तो आज हम बना रहे हैं माइक्रोनी। क्या बना रहे हैं? माइक्रोनी बना रहे हैं। तो उसमें सबसे पहले हमने क्या किया कि प्याज को कट करके उसको मैंने थोड़ा सा भुना, फिर मैंने इसके अंदर थोड़ा सा लहसुन ऐड किया और फिर मैंने इसके अंदर चिकन डाल दिया, इसकी भुनाई की। जी, तो अब हम इसके अंदर बेसिक मसाले जिसमें नमक, मिर्च, हल्दी और सूखा धनिया था। अब जब मैंने ये ऐड किया ना, तो अब आप इसकी लुक देखिएगा कितना खूबसूरत, मतलब कि ऐसे लग गया कि एक दुल्हन थी तो उसको शादी सी, तो उसके अंदर जब हमने मसाले ऐड किए तो वो खूबसूरत सी दुल्हन तैयार हो गई, मतलब कि उनका उसका मेकओवर हो गया। तो इसी तरह जो हमारी ये माइक्रोनी बन रही है इसका मेकओवर हो रहा है। तो देखें ये अनप्रोफेशनल टाइप की वो माइक्रोनी बन रही है, कोई प्रोफेशनल टाइप की नहीं बन रही, कोई बहुत बड़े कैमरे में नहीं बन रही, कोई बहुत बड़े किचन में नहीं बन रही। एक नॉर्मल सा मिडिल क्लास किचन है जिसके अंदर मैं अपने तरीके से अपने वे में देसी टाइप माइक्रोनी बना रही हूँ। ठीक है जी। तो हर इंसान के काम करने का तरीका मुख्तलिफ होता है। तो हम किसी को कॉपी नहीं करते, हम किसी की अच्छी चीज़ को अडॉप्ट कर लेते हैं और बुरी चीज़ जो हमें लगती है, मुझे नहीं पसंद, उसको मैं कभी भी अडॉप्ट नहीं करती। मैं अपने तरीके से भी चलती हूँ और बहुत कुछ सीखती भी हूँ यूट्यूब से। और यहाँ पे मैंने इसके अंदर जो है वो रंग-बिरंगी सब्जियाँ डाली। अल्लाह ताला की कुदरत है, शान है। देखें, अल्लाह हम अल्लाह ने हमें कितना खूबसूरत दीन दिया और कितनी खूबसूरत ये दुनिया दी। ये सारे रंग बताने वाला, बनाने वाला अल्लाह है। हम कहते हैं कि देखो भई, इस्लाम तो कहता है बोर-बोर रहो, बस एक सफ़ेद कपड़े में लिपटे रहो और इस तरह। जिस तरह ये खूबसूरत वेजिटेबल्स के कलर हैं, अल्लाह ताला इसी तरह चाहते हैं कि मेरे इंसान, मेरे बंदे भी खूबसूरत रहें, अपने आप को साफ़ रखें, पाक रखें, अपने अखलाकियात को बेहतर करें और अपने आप को एनहांस करें। लुक दिस ब्यूटीफुल मिक्सचर आप देख रहे हैं। अब इसके अंदर ग्रीन कलर है, रेड कलर है, हर तरह का जो मतलब कलर है ना, वो अल्लाह ताला ने हमें दिए हैं। तो ये दुनिया बहुत खूबसूरत है, अल्लाह ताला खुद खूबसूरत है और अल्लाह ताला खूबसूरती को पसंद करते हैं। तो अपनी ज़िंदगी को ब्लैक एंड वाइट नहीं बल्कि कलरफुल बनाएँ। कलरफुल कैसे बनेंगी? अपने अखलाकियात को बेहतर करके, अपनी इबादत को बेहतर करके, अपने रहन-सहन को बेहतर करके, अपनी पर्सनैलिटी को बेहतर करके हम अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत बना सकते हैं। तो ये देखें जी, बहुत ही खूबसूरत जब मैंने इसको मिक्स किया तो इतना खूबसूरत लग रहा था और मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रही थी कि अल्लाह ताला हम कितने नाशुक्रे हैं, हम आपकी कितनी नेमतों पर जो है वो मुँह बनाते हैं, बल्कि हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला आपने जो हमें दिया हम इस काबिल नहीं थे, इस लायक नहीं थे। यहाँ पे मैंने इसके अंदर माइक्रोनी ऐड कर दी और जो है इसको मैं मिक्स कर रही थी। फिर देखिएगा जब मिक्स हो जाएगी उसके बाद ये और इतनी खूबसूरत लगेगी। तो ये एक देसी टाइप की माइक्रोनी थी। इसके ऊपर जो है वो कुछ मैंने केचअप डाला था, लेकिन इसके अंदर मैंने कोई भी सॉसेस का इस्तेमाल नहीं किया। बिकॉज़ मैं आपको बता रही हूँ ना, अनप्रोफ़ेशनल देसी टाइप की माइक्रोनी यहाँ पर तैयार हो रही थी। तो वीडियो थोड़ी-सी गड़बड़ है। कुछ क्लिप्स मैंने पहले लगा दिए, कुछ बाद में लगा दिए, लेकिन इग्नोर इट। मकसद ये है कि आपको अनप्रोफ़ेशनल देसी टाइप जो माइक्रोनी है, वो बनानी सिखाई है, जो आपके बड़े-बुज़ुर्ग सब खा सकते हैं। जो पहले ऐसे मैक्रोनी वग़ैरह नहीं खाते, तो उनके अगर मैक्रोनी में आप सॉसेस नहीं डालेंगे तो वो इसको ज़्यादा ज़्यादा अच्छे तरीके से, ज़्यादा पसंदीदा तरीके से खा सकेंगे। ठीक है जी। और जी, मेरे अब्बू वेजिटेबल्स और फ्रूट्स ले आए थे। रात का टाइम हो चुका था तो मैंने इनको शॉपर से निकाल के इस तरह टोकरियों में लगा रखा और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। अभी मैंने रात को कवर जो है वो सोफ़े के ऊपर चढ़ाया था। ये मैं 300 का कवर लेकर आई थी बाज़ार से। अपने कॉरिडोर में रखा हुआ है ये सोफ़ा। नॉर्मल यूज़ के लिए इस्तेमाल होता है, नॉट फॉर गेस्ट। तो ये 300 का कपड़ा लाई थी मैंने, इसको इसके ऊपर मैंने चढ़ाया, लेकिन इसके नीचे मैं फ्रिल लगाऊँगी ताकि ये ज़्यादा खूबसूरत लगे। अभी ये ना इतना खूबसूरत नहीं लग रहा था, लेकिन ठीक लग रहा था। ना इतना बुरा लग रहा था, ना इतना अच्छा लग रहा था। लेकिन जब इसके नीचे फ्रिल लगेगी तो ये बहुत खूबसूरत लगेगा। इसका कलर बहुत अच्छा था, इसका जो कपड़ा है वो बहुत अच्छा था, तो इट्स लुक नाइस। और यहाँ पे ये मैं सीरत नबवी की बुक पढ़ रही थी जिसका नाम है तजल्लियात नबूवत। मैं आपको ये प्रेफ़र करूँगी कि आप ज़रूर इसको पढ़ें। इतनी खूबसूरत जर्नी अल्लाह के नबी की यहाँ पर हमें बताई गई है और उनकी ज़िंदगी के तमाम हालात। तो यहाँ पे साथ-साथ ना मैं इसके नोट्स भी बनाती हूँ, जेम्स बनाती हूँ। तो बहुत खूबसूरती के साथ यहाँ पे सब कुछ लिखा गया है, ज़रूर आप इसको पढ़ें। और यहाँ पर जो है वो मैंने अपना एक पार्सल पैक किया, जो मेरी फ्रेंड ने मुझसे, ये भी मेरी एक फ्रेंड है, उन्होंने ही मुझसे मंगवाया था, तो इसको मैं पैक कर रही थी। और यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी, आई डोंट नो, कोई इतना ज़्यादा काम भी नहीं किया था, बट आई एम सो टायर्ड। तो यहाँ पे जी मैंने इनको पैक किया और यहाँ पर मैंने हैंड वॉश किए उस सोप के साथ जो मेरी सिस्टर बना रही हैं सोप। ये जो सोप था ये था राइस सोप और कॉफ़ी सोप।
तो ये बहुत ही खूबसूरत तरीके से एक तो बनाया गया है और इतना ये मतलब अच्छा सोप है ना कि जैसे ही आप अपने हाथ पर देखें यहाँ पे आपको बिल्कुल आप अच्छी तरीके से इस चीज़ को नोट करेंगे कि कितना फ़र्क आया है इस एक दफ़ा धोने से हाथ। तो इसके अंदर इतने अच्छे-अच्छे इंग्रीडिएंट्स उन्होंने यूज़ किए हुए हैं, ऑर्गेनिक चीज़ें, कोई हार्मफुल नहीं है आपकी स्किन के लिए और इतनी अच्छी आपकी स्किन की क्लींजिंग करता है, आपको एक फ़ाइन लुक देता है और आपका जो फेस है ना वो शाइन करना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पे मैं आपको डेमो दे रही हूँ कि कितने अच्छी तरीके से इसका स्क्रब है, एज़ अ स्क्रबर यूज़ हो सकता है, एज़ अ क्लींजर यूज़ हो सकता है। बहुत ही खूबसूरत तरीके से बनाया गया ये सोप है, ऑर्गेनिक थिंग्स के साथ। तो ज़रूर आप इसको परचेज़ करें और स्मॉल बिज़नेस को वैसे आप सपोर्ट करें। स्मॉल बिज़नेस की जितनी भी चीज़ें और प्रोडक्ट्स आपको दिए जाते हैं वो दूसरी चीज़ों से काफ़ी अच्छे होते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मेरी अब स्किन कितनी ग्लो कर रही है, कितना शाइन कर रही है और अगर आप इसको रेगुलर यूज़ करेंगे तो फिर तो आप इसका रिज़ल्ट इमेजिन ही नहीं कर सकते। पूरे दिन में जो खाया पिया था उसके जो छोटे-छोटे क्लिप्स हैं वो सारे ही मैंने इस वीडियो के एंड पर ऐड कर दिए। अब आपकी आप ही बहुत कहीं थी था, तो यहाँ पर मैं अपनी वीडियो को करती हूँ एंड अपना रखिएगा ख़्याल और मुझे कर लीजिएगा सब्सक्राइब, लाइक। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।